बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम बनाने जा रहे हैं तिल्ली और सेंग की लड्डू। देखो, इसको भूंजेंगे कढ़ाई में, खूब भूंज लेंगे। भूंजते भूंजते इसको खूब सौंधापन आ जाएगा, खूब भूंजेंगे इसको। उसके बाद भूंज लेंगे, फिर इसके बाद गैस पे भूंज के इसको कढ़ाई में भूंज के इसको फिर सीढ़ा बना लेंगे चाशनी गुड़ का पानी डाल के। फिर ये हमारा सीढ़ा हो गया, इसमें सेंग और तिल्ली डाल दी। अब हम इसको चलाएंगे। चलाने के बाद इसको क्या करेंगे मालूम है, इसको उतार लेंगे, इसको निकाल के लड्डू बनाएंगे। अगर ये हमारा लड्डू पानी लगा के बनाने का है, अगर हमारी वीडियो आप लोग को सबको अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक करो, सब्सक्राइब करो और शेयर करो। आप लोग के सपोर्ट की ज़रूरत है। थैंक यू।